तो दोस्तों आज हम संतोष नाम की रिंगटोन बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल को खोल लेना है और गूगल में आपको सर्च करना है संतोष नेम रिंगटोन। दोस्तों जैसे आप संतोष नेम रिंगटोन को सर्च करेंगे उसके बाद आपको ये सबसे ऊपर एक वेबसाइट मिलेगी pokerella.com। इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से इस वेबसाइट का इंटरफेस है। ये आपके नाम की रिंगटोन बनकर तैयार हो गई है। चलिए सुन लीजिए। Santosh, please pick up the call. दोस्तों ये तरीका तो आपको ये वाला मिल रहा है जिसमें आप डायरेक्ट सर्च करेंगे। यहाँ पर एक नीचे क्रिएट योर नेम रिंगटोन, इस पर क्लिक करके आप अपने नाम की रिंगटोन भी बना सकते हैं। या आप जो भी नाम लिखेंगे उस नाम की रिंगटोन बनकर तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर फिर वापस हम संतोष ही लिखने वाले हैं क्योंकि हमें संतोष नाम की रिंगटोन ही बनानी है। ये मैंने संतोष लिख दिया। ठीक है दोस्तों, मैंने संतोष लिख दिया। प्लीज़ पिकअप द कॉल वाला इंटरफेस आपको रखना है कि समवन कॉलिंग यू। तो हम समवन इज़ कॉलिंग यू वाला ये क्लिक कर लेते हैं। और बैकग्राउंड म्यूज़िक में हम आईफोन रिंगटोन को सेलेक्ट करने वाले हैं। ये हमने आईफोन रिंगटोन सेलेक्ट कर लिया है। मेक रिंगटोन पर क्लिक करेंगे। मेक रिंगटोन पर क्लिक करते ही नेम रिंगटोन बनकर तैयार हो जाती है। दोस्तों पहले रिंगटोन जो हमने बनाई थी वो गूगल के थ्रू बनाई थी। अब हमने मैनुअली रूप में हमने बनाई है। तो चलिए सुन लेते हैं। Santosh, someone is calling you. Santosh, someone is calling you. तो है ना दोस्तों, कितना आसान तरीका। यहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकें। MP3 अभ्यारण, इस पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने नाम की रिंगटोन बनानी, कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिखें।